हेलो दोस्तों, जैसे कि इस वीडियो में आपको बताया जाएगा, इस गाड़ी में ये प्रॉब्लम है दोस्तों, धुआं मारता है। ठीक है, तो धुआं मारने का रीज़न जो है आपका वही होता है, ब्लॉक कट जाना या रिंग बैठ जाना। तो कस्टमर का कहने का मतलब है जो दोस्तों हाल फिलहाल ही ब्लॉक जो है लगाया है नया। ठीक है, स्टैंडर्ड लगाया है ब्लॉक, कस्टमर का कहने का मतलब है। ठीक है, तो अब स्टार्ट करके हम चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं धुआं जो है मार रहा है। ठीक है, तो दोस्तों हम इसको हेड ब्लॉक खोल के आपको दिखाते हैं कहाँ पे गड़बड़ हुआ है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फाइनली दोस्तों ब्लॉक खुल गया है। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले इसमें पिस्टन खोलने का बाद जो है दोस्तों, चलिए पिस्टन खोल के आपको दिखाते हैं, इसके बाद आपको बताएंगे क्या प्रॉब्लम है दरअसल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पिस्टन खोल लिए, इसके बाद जो दोस्तों किसी भी गाड़ी का आप खोलते हैं तो कनेक्टिंग रॉड अवश्य करके चेक करें इसमें क्या होगा। दोस्तों आप ब्लॉक नया भी लगाते हैं तो उसका जो है प्रॉब्लम आगे चल के ना आए। ठीक है, कभी भी आप खोलें तो कनेक्टिंग रोड ज़रूर चेक करें। तो दोस्तों आप देख सकते हो कनेक्टिंग रोड जो है कुछ ज़्यादा ही प्ले दिखा रहा है। ठीक है, तो चलिए आपको दिखाते हैं ब्लॉक में कौन सा रिंग कटा हुआ है, क्या कटा नहीं कटा। इसका दरअसल बात है दोस्तों, इसका जो है इंजन खुलेगा। ठीक है, तो चलिए ब्लॉक का आपको दिखा देते हैं ये रिंग कौन सा कटा है। तो दोस्तों एक नंबर जो है आपको दोस्तों इस तरह कुछ आपको चेक करना है। ठीक है, अब जो दोस्तों यहाँ पे गेपिंग देख रहे हो, गेपिंग उतना नहीं होना चाहिए। ठीक है, एक नंबर दो नंबर ये दोस्तों आपको इसी तरह चेक करना है। ठीक है, तो दोस्तों ये भी रिंग ठीक है। तो दोस्तों अभी मोबाइल पे से रिंग चेक करेंगे। ये देख सकते हो दोस्तों वॉल प्रेशर जो रिंग है वो कट गया है। ठीक है, दूसरा भी चेक कर लेते हैं। फाइनली दोस्तों हम लोग वॉल प्रेशर रिंग जो है वो ख़राब हो चुका है। ठीक है, तो दोस्तों अभी रिंग लगाते भी हैं तो ज़्यादा दिन लास्टिंग नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि इसका कनेक्टिंग रोड है प्ले है, तो इसका ब्लॉक आप नया भी लगाते हैं तो सक्सेस नहीं होगा। ठीक है, तो दोस्तों इस गाड़ी का जो है फिलहाल के मैं अभी रिंग चेंज करने वाला हूँ, क्योंकि कस्टमर का कहने का मतलब है अभी उतना बजट नहीं है। ठीक है, तो रिंग चेंज करेंगे। ठीक है, तो दोस्तों अभी फाइनली जो है रिंग उंग सब चेंज कर लिए। ठीक है, इसके बाद फिटिंग कर दिए। ठीक है, इस स्थिति में आए तो अवश्य करके आप जो है इंजन खोलें।